हेलो गाइज, आज हम ना पप्पी के पास जा रहे हैं। उनका तिरपाल से घर बनाने के लिए जब बारिश आती वो भीगते हैं और बांसों के साथ। हेलो गाइज, हम चलते हैं। हेलो गाइज, पप्पी कहाँ है देखने जा रहे हैं आज। हेलो गाइज, जब कोई तिरपाल देखी ना उसमें खाएंगे। बारिश आती तो ये छोटे बच्चे भीगते हैं। हेलो गाइज, आज ना हमारी वीडियो को जरूर लाइक करिए, नया नया है।